दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे जो स्पीकर दिया है इससे आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है और आपके फ़ोन में जो पहले जैसी आवाज़ थी वो पहले जैसी आवाज़ भी नहीं आ रही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन को ठीक कर सकते हैं। जैसे कि पहले नया फ़ोन आया था बिल्कुल वैसे ही हो जाएगा, सेम टू सेम बिल्कुल वैसी अच्छी सी आवाज़ देगा और आपका फ़ोन बिल्कुल पहले जैसा नया जैसा था वैसे ही रिकवरी और आपकी साउंड की आवाज़ और आपका स्पीकर पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, कभी कभी क्या होता है, अगर फ़ोन में सही आवाज़ ना दे तो अपन लोगों को लगता है कि इसी स्पीकर में अपना कचरा आ गया है। पर दोस्तों, कभी कभी ऐसा नहीं होता है। कभी कभी क्या होता है कि सेटिंग ही से कभी कभी कोई प्रॉब्लम आ जाती है जिस वजह से आपके फ़ोन का स्पीकर काम नहीं करता है। तो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बात करूँगा कि आप कैसे अपने फ़ोन का स्पीकर ठीक कर सकते हैं, जिस तरीके से पहले जैसी एकदम स्मार्ट जैसी आवाज़ आए, बिल्कुल म्यूजिक जैसी आवाज़ का है। तो दोस्तों, उसके लिए आपको वीडियो को लाइक करना होगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेशन देता है। इसलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर ले और एक अच्छा सा कमेंट कर दे और चैनल सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी ऑन कर ले। दोस्तों, वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें, जिससे उनको भी ये जानकारी मिल सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अपन लोग सेटिंग में क्लिक करेंगे। जैसे ही अपन लोग सेटिंग में आते हैं, दोस्तों अपने फ़ोन ही में कुछ हीटिंग सेटिंग होती है, जिस वजह से अपने फ़ोन की क्या होती है, कभी कभी आवाज़ स्लो हो जाती है और उससे अपन लोग तेज़ भी कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों, हमेशा स्पीकर की गलती नहीं होती है। कभी कभी क्या होता है कि अपन लोगों से भी गलती हो जाती है, जिससे अपन लोग हीटिंग ऐप कर देते हैं, हीटिंग सेटिंग कर देते, उस वजह से आवाज़ नहीं देती। तो दोस्तों, जैसे अपन लोग सेटिंग ऑन करेंगे, यहाँ आप देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन लिखा है, इसी में अपन को क्लिक करना है। जैसे अपन लोग इसमें क्लिक करते हैं तो दोस्तों, सबसे पहले आपको चेक करना है कहीं साइलेंट मोड पे तो नहीं लगा है फ़ोन। कभी कभी क्या होता है कि फ़ोन साइलेंट मोड पे लगा होता है तो भी आवाज़ नहीं आती है। तो इसलिए दोस्तों, आपको चेक करना होगा पहले कि साइलेंट मोड पे कहीं नहीं लगा है। कभी कभी अगर साइलेंट मोड पे लगा होता है तो उस वजह से आवाज़ नहीं आती है। तो दोस्तों, अपन को इसको साइलेंट मोड से हटाना है। जैसे साइलेंट मोड से हटाएंगे तो उसके बाद आपको चेक करना है, और जी आप नीचे देख सकते हैं अपने स्पीकर के जो वॉल्यूम होते हैं उसकी बटन है जी, इसको ऑन करना है। जैसे ही अपन लोग इसको ऑन करेंगे तो एक बार और आपको चेक करना है। दोस्तों, उसके बाद भी नहीं होता है तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि अभी मैं एक चीज़ और आपको बताऊंगा, उसके बाद आपका कंफर्म है कि आपका अब फ़ोन से आवाज़ आने लगेगी, जिस स्पीकर से एकदम क्लियर आवाज़ आने लगेगी। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं रियल साउंड टेक्नोलॉजी लिखा है, इसी में अपन को क्लिक करना है। जैसे अपन लोग इसमें क्लिक करेंगे तो दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं 4 ऑप्शन दिख रहे हैं। तो मूवी, गेम्स, म्यूजिक्स, तो और सबसे ऊपर देख सकते हैं स्मार्ट। दोस्तों, स्मार्ट का मतलब क्या होता है, जैसे अगर आपको म्यूजिक में लगा तो म्यूजिक के हिसाब से आवाज़ देगा। जैसे ही अपन लोग स्मार्ट में जैसे ही ऐसे क्लिक कर देंगे तो दोस्तों, क्या होगा कि आपसे जो आपके फ़ोन को मतलब फ़ोन जिस स्थिति में या गेम में चल रहा हो तो गेम के हिसाब से आवाज़ देगा, मूवी में चल रहा हो तो मूवी के हिसाब से आवाज़ देगा, और म्यूजिक में चल रहा हो तो म्यूजिक के हिसाब से आवाज़ देगा, और कॉलिंग में चल रहा हो तो कॉलिंग के हिसाब से आवाज़ देगा। आप देख सकते हैं, तो वो अपनी तरफ से आवाज़ देगा। तो दोस्तों, ऐसे ही आप अपने उसको चेक कर सकते हैं फ़ोन को और अपने फ़ोन की आवाज़ को, और उसके बाद आप देख सकते हैं कि आपकी आवाज़ एकदम क्लियर हो जाएगी। फ़ोन की आवाज़ बहुत साफ आने लगेगी, बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही क्लियर आवाज़ आने लगेगी। तो दोस्तों, देख सकते हैं मैंने कितनी आसान तरीके से आपको बता दिया कि आप कैसे अपने म्यूजिक वो आवाज़ को सही कर सकते हैं अगर फ़ोन की आपकी आवाज़ ख़राब हो गई है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें और बेल आइकन को भी ऑन कर ले। और दोस्तों, ये वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर करें, जिससे उन लोगों को भी जानकारी मिल सके। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।